जगह काफ़ी चेंज हो गई है। बरसात में यहाँ से पानी बहता है। वाह, गर्मी के टाइम कुछ अलग ही माहौल रहता है यहाँ पे। मुझे यहाँ पर बहुत ही सावधानी से एक एक कदम रखना होगा। ये स्पॉट बहुत ही बढ़िया है। ये पत्थर बहुत ही अच्छी जगह रखा हुआ है। ये ठंडी आ चुकी है दोस्तों, तो इसलिए मैं जैकेट भी लेके आया हूँ। तो आज बैठना भूला नहीं। तो आज हम लोग बनाने वाले हैं कुछ बढ़िया चीज़। हमारे पास ये 2 स्टील के कप हैं। नाइस, आई थिंक 100 रुपए के 2 हैं। एम बन जाएगी। और इसमें बन जाएगी चाय। इसमें ये है स्पून, ये बर्तन धोने का, ये सूप निकालने का, और ये 2 कटोरी। चाय के लिए मैं भी निकाल लेता हूँ। चाय बना चुका हूँ, बट ये है चाय प्लस मैगी। चलिए, मैं इसको अपने राइट पॉकेट में रख रहा हूँ ताकि याद रहेगा। आशा करता हूँ कि आग अच्छे से पहुँच रही हो पानी तक, मैगी आराम से बन जाए। बस बढ़िया जगह है यार, बहुत आनंद है, बस शांति है। बट आप कितनी कैंपिंग वीडियो देख लो, आप कुछ भी कर लो, लोग अकेले जाते हैं पहाड़ में, देखा होगा उत्तराखंड में जा रहे हैं, ठीक है, रात में पानी गिर रहा है, ठंड है, बर्फ़ में जा रहे हैं, गर्मी में। एक बार थोड़ा सा सेक्लूडेड जगह पे आओ, अकेले आओ, थोड़ा सा शाम के टाइम पे आओ, सब पता चल जाएगा क्या होती है कैंपिंग। रात में रुकने का सोचोगे ना, ये मिला एक कचरा। मैगी बहुत बढ़िया तरीके से बन रही है। काम हो गया, बन गई मैगी। मैगी देखते हैं। हल्की सी कच्ची है, बाकी बन गई, कोई दिक्कत नहीं। हम चाय पत्ती का मिश्रण बना के लाए थे, उसको हम डाल देते हैं पूरा इसमें। इसमें आपको मज़ा आ जाएगा। चलो भाई, मैगी टेस्ट करते हैं कैसी बनी है। कैसे खाएंगे भाई? एक नंबर, जंगल की जंगली मैगी, वाह। एंजॉय द व्यू।
भाई बिना हेडफोन के मत देखना, मज़ा नहीं आएगा। हेडफोन पूरे लगा के रखना, आनंद हो जाएगा। तो चलो चाय बन गई, अब चाय छना लिया है। छना ली क्या जाए, इसमें डाल लिया है, छन्नी तो लाए नहीं है। कैसा पकड़ लिया यार। बहुत ही बढ़िया काली चाय बनी हुई है। इसमें चाय पत्ती डाली है 1/4 टीस्पून, और शक्कर नहीं डाली है, मिश्री डाली है धागे वाली वो भी लगभग आधा चम्मच। और इसमें डली है 2 इलायची, 2 लौंग और दालचीनी। बस एक कमी रह गई, इसमें घी नहीं डला। घी डला होता तो और भी बहुत ही बेहतरीन है इसका स्वाद आता। बाकी बहुत बढ़िया बनी है। और ऐसे व्यू के साथ आपको चाय मिल जाए। अब ये जो मैगी यहाँ पर गिर रही थी, तो इसको कोई भी जानवर आके भी खा लेगा, और जो ऑर्गेनिक वेस्ट है तो इसलिए इसको आप छोड़ सकते हो, और इट इज़ वेज, तो कोई दिक्कत नहीं है। कंप्लीट। नाउ वी हैव टू पैक द बैग। Yes, why not? ऊपर जाते वक्त भी अभी कंप्लीट साइलेंस है। अभी थोड़ी देर पहले एक गाड़ी निकली थी, बस। We are back on top.